आम आदमी पार्टी की ओर से चलाया गया बिजली आंदोलन रंग लाने लगा है। दोलन के बाद जहां लोगों के बिल कमाने लगे हैं, वहीं बिजली बिलों के सताए लोग भी आम आदमी पार्टी से जुड़ने लगे हैं। संगरूर के गांव खराचो से आम आदमी पार्टी ने बिजली आंदोलन की शुरुआत की थी, क्योंकि इस गांव में अधिकतर लोगों के बिल 40-50 हज़ार रुपये आए थे, जबकि उनके घर में 12 बिजली के पंखे और लाइटें लगी हुई थी। अब हाल ही में भगवंत मान के प्रयास के चलते इन लोगों के बिल कम आने शुरू हो गए हैं। भगवंत मान दे इस गाँव के दो लोग जो कि बेहद ही गरीब हैं और बड़ मुश्किल से गुजारा करते हैं, जिनके बिल 40-50 हज़ार रुपये आ गए थे और अब इस आंदोलन के बाद कम हो गए हैं, वह मीडिया के सामने पेश किया और उनके साथ हुई सारी घटना को सुनाया। बिजली बिलों के सताए लोगों ने बताया कि उनके बिजली के बिल बहुत ज़्यादा आने लगे थे, बिजली के मीटर भी घर से दूर हैं, पर उनकी कोई सुनवाई नहीं हो रही थी। वह बेहद ही गरीब है और उनके घर में महज 2 पंखे और 4 बिजली के बल्ब लगे हैं, पर फिर भी बिल 44 हज़ार आ गया था, जिसके बाद वह भगवंत मान को मिले थे और भगवंत मान के प्रयास के चलते कल बिजली विभाग के अधिकारियों ने आकर हमारे से 6 हज़ार रुपये के करीब पैसे वाली हैं और बाकी का बिल बोल दिया कि आपका माफ़ हो गया है। इससे पहले हमने कई बार बिजली विभाग के पास पहुँच गई पर किसी ने कोई सुनवाई नहीं की, पर अब आम आदमी पार्टी के बिजली आंदोलन के बाद उनके बिल कम हो गए हैं। नार सिंह जी, नार सिंह जी थोड़ा की काम करते हो? ਅਸੀਂ ਸਬਜ਼ੀ ਰੇੜੀ ਲਾਉਣੀ ਹੈ ਜੀ। ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕੁਝ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ? ਸਾਡੇ ਹੈਗੇ ਜੀ, ਅੱਛਾ ਜੀ, 2 ਪੱਖੇ ਨੇ ਜੀ ਤੇ 4 ਬੱਲਬ ਨੇ ਜੀ। ਕਿੰਨਾ ਬਿੱਲ ਆ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ? ਬਿੱਲ ਸਾਨੂੰ ਆਇਆ ਸੀ ਜੀ 46 ਹਜ਼ਾਰ ਚਾਹੀਦੇ ਤੇ। ਕੀ ਕੀਤਾ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ? ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਗਏ ਤੇ ਜੀ ਪਿੰਡ ਸਾਡੇ ਘਰਾਚੋਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਰੇਟ ਬੋਲਿਆ ਸੀ, ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਲਵੇ ਕਿ ਮੈਂ ਦਿਖਾਇਆ ਸੀ, ਮੈਸੇਜ ਕੀਤੀ ਜੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੀ ਸੁਣੀ ਜੀ, ਫਿਰ ਦੂਜੇ ਦਿਨ ਅਫਸਰ ਆ ਕੇ ਆ ਗਏ ਜੀ। ਹਾਂ, ਸਾਡਾ ਆ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਤੇਰਾ ਬਿੱਲ ਲਿਆ ਜਾ ਕਿਧਰੇ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਜੀ ਅੱਜ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬਾਹਰ ਹੈ ਜੀ, ਜਿੱਦਾਂ ਛੁੱਟੀ ਹੋਣੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਬਾਹਰ ਨੂੰ ਛੁੱਟੀ ਨਿਕਲੂ ਆ ਜਾ। ਮੈਂ ਵਗ ਗਿਆ ਜੀ, ਚਲੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਫਿਰ 6500 ਰੁਪਇਆ ਭਰਾ ਕੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਬਾਕੀ ਤੇਰੇ ਖਾਵਾਂ, ਤੇਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਉੱਪਰੋਂ ਮਾਫੀ ਆਈ ਹੈ। ਕਿੰਨਾ ਬਿੱਲ ਸੀ ਤੇ ਕਿੰਨੇ ਤੁਹਾਡੇ, ਕਿੰਨੇ ਚੋਂ 6500 ਰੁਪਏ ਭਰਵਾਏ ਤੁਹਾਡੇ? ਮੇਰਾ ਹੈਗਾ ਜੀ 40 ਦੇ 41 ਹਜ਼ਾਰ ਦੇ। 40 ਹਜ਼ਾਰ ਦੇ ਕਿੰਨੇ ਭਰਵਾਏ ਉਹਨਾਂ ਨੇ? ਭਾਅ ਜੀ 6500 ਜੀ। ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਬਿਜਲੀ ਅੰਦੋਲਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਸ ਮੁਹਿੰਮ? ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਦੇਖਦੇ, ਸਾਡੇ ਗਰੀਬਾਂ ਜਿਹੜੇ ਫਾਇਦਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗੁਣੀ ਗਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਹਾਂ, ਵੀ ਸਾਡੇ ਚੰਗੇ ਨੇ ਜੀ, ਹੋਰ ਦੇ ਵੀ ਭੈਣ ਭਾਈਆਂ ਦੇ ਹੋ ਜਾਣ, ਜਿਵੇਂ ਸਾਡੇ ਗਰੀਬਾਂ ਦੇ ਹੋ ਗਏ ਜੀ, ਵੀ ਸਭ ਦੀ ਹੋ ਜਾਣ ਜੀ। ਸਾਡੀ ਸੁਣੇ ਨੇ ਆ ਕੇ ਸਾਡੀ, ਪਹਿਲਾਂ ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਸੁਣੀ ਨਹੀਂ ਦੀ ਕਦੇ। ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਦਫ਼ਤਰ ਜਾਂਦੇ ਰਹੇ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਜਾਂਦੇ ਰਹੇ ਤੇ ਉਦੋਂ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਸਾਡਾ ਬਿੱਲ ਦੇਖੋ ਜੀ, ਸਾਡੇ ਮੀਟਰ ਆ। ਕਈ ਵਾਰ ਮੀਟਰ ਲੀਡਰ ਨੂੰ ਵੀ ਆਖਿਆ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਤੂੰ ਰੀਂਡਾ ਲੈਂਦਾ ਵੀ, ਇਹਨੂੰ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲੈ ਵੀ ਕਿਉਂ ਭੱਜਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਕਾਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਭੱਜਦਾ। ਕਈ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਕੁੰਡੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੁੰਡੀ ਲਾਉਂਦਾ ਹੋਊਗਾ, ਕੁੰਡੀ ਬਕਸਿਆਂ ਵਿੱਚ, ਮੈਂ ਕੁੰਡੀ ਕੌਣ ਲਾਉਂਦਾ ਜੀ, ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਹੁਣ, ਇੱਦਾਂ ਪਾਈ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਆਹ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਮੇਰਾ ਡਾਸਾ ਸੁਣਿਆ, ਕਨਾਲ ਕੀਤਾ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। ਹਾਂ, ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਡੀ ਕੀ ਨਾਮ? किसी गांव के बेअंत सिंह ने कहा कि वह दिहाड़ी पर काम करते हैं और उनका बिल 22 हज़ार के करीब आ गया था। उनके घर में 2 बिजली के बल्ब और 1 पंखा लगा हुआ है। वह कई बार बिजली विभाग के पास गए पर कोई सुनवाई नहीं हुई। जब आम आदमी पार्टी ने बिजली आंदोलन शुरू किया तो मैं भगवंत मान को मिले और अब उनका बिल 1200 रुपए भरवाया गया है। बेअंत सिंह जी, बेअंत सिंह की काम करना? मैं जी छीर करता जी। घर दे हालात किदा दे ने? घर दे विच की कुछ लग्या है? घर दे विच जी मेरे 2 बल्ब ने जी, 1 पंखा जी। अच्छा जी, मैं छीर दा काम करता जी। 2 बल्ब ते पंखे ने किन्ना बिल आया जी? बिल जी 22 हज़ार आया जी। किन्ना भरवाया? ਉਹਨਾਂ ਨੇ 1200 ਭਰਾਇਆ ਜੀ। ਇਹ 22 ਹਜ਼ਾਰ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਫਿਰ 1200 ਕਿਉਂ ਭਰਾਇਆ? ਕੀ ਕੀਤਾ ਤੂੰ? ਕਿਹਨੂੰ ਮਿਲਿਆ? ਉਹ ਕੀ ਪਤਾ ਜੀ, ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਾਹਤੋਂ ਭਰਾਇਆ ਜੀ। ਕਿਹਨੂੰ ਮਿਲੇ ਸੀ? ਅਸੀਂ ਦਫ਼ਤਰ 'ਚ ਗਏ ਤੇ ਉਹ ਵਿਚਲੇ ਅਫਸਰ ਵਾਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਭਾਈ ਛੇਤੀ ਕਰੋ, ਮੈਂ ਛੇਰ ਦਾ ਕੰਮ ਮਸਾ ਛੱਡ ਕੇ ਦਿਹਾੜੀ ਜੀ ਮਸਾ ਬਿੱਲ ਭਰ ਕੇ ਆਏ ਜੀ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਮੀਟਰ ਪੱਟਾਂਗੇ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਮੀਟਰ ਪੱਟਾਂਗੇ ਵੀ ਆਪਦਾ ਭਰ ਕੇ ਆਓ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਮਾਲਕ ਤੋਂ ਛੁੱਟੀ ਲੈ ਕੇ 1200 ਰੁਪਏ ਭਰ ਕੇ ਫਿਰ ਆਇਆ ਜੀ। ਕਿਉਂ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਕੀ ਕਿਹਨੇ ਤੇਰੀ ਮਦਦ ਕੀਤੀ, ਕਿੱਥੋਂ? ਉਹ ਤਾਂ ਪਾਰਟੀ ਵਾਲੇ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਗਏ ਜੀ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਗਏ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜ ਕੇ ਸਾਡਾ ਫਾਇਦਾ ਕਰਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ, ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ, ਬਾਈ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ। ਅਸੀਂ ਮਨ 'ਚ ਸੋਚ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵੀ ਭਾਈ ਜੀ ਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਐਪੀ ਦੁਬਾਰੇ ਬਣਾਵਾਂਗੇ। आम आदमी पार्टी के नेता भगवंत मान ने कहा कि हमें बिजली बिल ज्यादा आने की काफी शिकायतें मिल रही थी, इसमें से कई लोग तो वह हैं जिन्हें बिजली के यूनिट माफ भी होते हैं और उनके बिल फिर हजारों में आ रहे थे, जिसके चलते हमने बिजली आंदोलन शुरू किया और सरकार को 25 फरवरी तक का अल्टीमेटम दिया हुआ कि बिजली दरें कम कर दे और जिनके बिल ज्यादा आए हैं उसे कम किया जाए। मां ने कहा कि इस बिजली आंदोलन का असर देखने को मिल गया है। गाँव घर आ चुके 2 बेहद गरीब लोग जो कि एक सब्जी की रेड़ी लगाते हैं और दूसरे दिहाड़ी करते हैं, के घर शनिवार के दिन बिजली विभाग के कर्मचारी आए और उन्होंने इनके बिल हजारों से बेहद कम कर दिए। एक का बिल जो कि 43 हज़ार के करीब था, उससे खाली 300 रुपये भराई गए और दूसरा दिन का बिल 21 हज़ार के करीब था, उनसे 1100 रुपये ही भरे गए हैं। और बिजली विभाग ने माना है कि यह बिल बिजली के मीटर तेज चलने के कारण आए हैं। उन्होंने कहा कि हमने सरकार को विधानसभा में शासन के दौरान इस बिजली के मीटरों के मुद्दे पर खेलने की भी तैयारी कर ली है और जल्द ही हम इन बिलों को कम करवा कर रहेंगे। ਘੱਟ ਹੋਏ ਨੇ, ਸੈਸ਼ਨ ਵੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ, ਬਜਟ ਵੀ ਪੇਸ਼ ਹੋਣਾ ਹੈਗਾ, ਤੁਸੀਂ
आम आदमी पार्टी वालों जो बिजली अंदोलन शुरू किया वो पॉजिटिव रिजल्ट आने शुरू हो गए ने। घराचों के असी जदों बिजली अंदोलन शुरू किया तो साढ़े को बहुत सारे लोग अपने बिजली के महंगे बिलों लैके आए, उन्होंने अपन दर्द भरिया कहानियां सुनाइया, किसी को 40,000 का, किसी को 50,000 का, किसी को 60,000 का, किसी को 26,000 का बिल आया। कोई भट्ठा मजदूर सी, कोई सब्जी बेचता सी, कोई दिहाड़ी दप्पा करता सी, किसी के 3 बल्ब 2 बल्ब 1 पखा इस तरह आम बिल्कुल जिहड़ा कई तो माफिया वाली कैटागरी वाले भी सीगे जिन्हां नूं बिल आ गए तो उन्होंने अपनी कहानी सुनाई। कोई किसी ने कहा मैं सुइसाइड करन फिरदा, कोई कहिंदा कि असी मेरे 6 धीआं ने मैं किवें उन्हां नूं पढ़ाऊंगा, किवें घर का खर्चा चलाऊंगा, किवें बिल भरूंगा, जे बिजली वाले कोले जाने तो वह कहिंदे ने केस करांगे जां मीटर पट के लेके जावांगे, धमकियां दिंदे ने। पर जिस दिन अंदोलन शुरू होया जिहड़े बंदे उहदे विच बिल लैके आए उन्हां दे घरें बिजली दे अफसर अगले दिन आए, सरकार हरकत च आई। इहदा मतलब बिजली अंदोलन की गूंज जिहड़ी है वह सरकारां दे कन्नां तक पहुँचण लग गई। उहदे विच नार सिंह ने तुसी देख सकते हो मेरे नाल खड़े ने, यह सब्जी बेचते ने, घराचों सब्जी की रेहड़ी लाते हैं, भी उस दिन आए थे। 41,240 रुपये का इन्हों का बिल सी, इन्हों के घरें अफसर आए तो इन्हों बिठा के कार दे विच लै गए। शनिवार वाले दिन हालांकि बंद होंदा पर कहिंदे असीं स्पैशली खोलांगे अज ता कि गल ज़्यादा ना वध जाए, तो इन्हों कहिंदे भी तुहाडा जिहड़ा पुराने बिल ने उहदे विच 6,500 रुपया तुसीं भर दो ते तुहाडा बाकी सारा माफ़ है, तो क्योंकि थोड़ा मीटर तेज चलता सी इस करके बिल आ गया। तो इत्थों ये सिद्ध हुंदा है कि बिजली बोर्ड ये गल मन रहा है कि मीटर तेज चलते हैं, तो पंजाब के लखां लोगों के होर मीटर भी तेज चलते होंगे जिहड़ी कंपनी तो मीटर ले ने। ये सारा कुछ असी विधानसभा के रखांगे, उन्हां दी सारयां दी चैकिंग होनी चाहिए, किहड़ी लैबोरेटरी चों असी चैक कराइए बिजली बोर्ड कृपा करके दसे। नंबर 2 ते इधरले पासे मेरे नाल खड़े ने बेअंत सिंह जिहड़े कि सीरी रले होए ने किसे नाल, खेती का काम करते हैं, एससी बरादरी नूं बिलोंग करते हैं। इन्हां दा बिल जिहड़ा सीगा ओह सीगा 20,680, बाद दे विच वध के ओह 21,780 आ गया सीगा, 1,100 रुपये होर वधाता सी। ते इन्हां नूं भी बिजली बोर्ड वाले लैके गए ते इन्हां नूं 1,100 रुपया जिहड़ा 1,100 रुपये च इन्हां दा जिहड़ा निपटारा हो गया, ते लगभग इन्हां नूं समझ लो भी 20,000 इन्हां दा माफ़ हो गया, 20,000 तो भी उपर रकम 35,000 के लगभग इन्हों का माफ़ हो गया। 2 आदमियों का 55,000 रुपया बच गया आम लोगों का, आम दिहाड़ीदार बंद सब्जी की रेहड़ी या दिहाड़ी करने वाले का, इन्हों की कबीलदारी लीह ते आजूगी। पर यह तो सिर्फ 2 ही ने, इहदा मतलब हज़ारां लखां बंदे होर भी पंजाब इहो जिहे ने, दुकानदार भी ने, जिमीदार भी ने, जिन्हां दे मीटर तेज चलते हो सकते ने। इस करके असी ये जिहड़ा मीटरां का घपड़ा है इहनू असी विधानसभा च लैके जावांगे बजट दे सैशन च। 25 तरीक तक असी अल्टीमेटम दिता होया और सरकार ने जे बिजली दीआं दरां ना घटाइयां जां फिर बाकी रहिंदे जिहड़े इहनां वांगू बाकियां दे बिल भी माफ़ ना कीते तां इह जिहड़ा अंदोलन है ये गलियां मुहल्लियां पिंडां चों निकल के ये इहनां दे महलां तक पहुँचूगा जी।